हमारी परेशानियां दूर कर दे। जितने बीमार दुआ में शामिल हैं, ऐ शिफा देने वाले हमारे सारे मरीजों को शिफा अता कर दे। कर्जदारों के कर्जे उतर जाएं, बे औलादों को नेक और सालेह औलाद अता फरमा। ऐ अल्लाह हम सब के रिज़्क़ हलाल में बरकतें और वुसअतें अता फरमा। रिज़्क़ हराम से हम सबको महफूज फरमा दे। ऐ अल्लाह जो हाथ उठे हैं, तू नाम भी जानता है और काम भी जानता है। बड़े बड़े दुख हैं